Jai Hind students, in this video I am going to discuss about the real process that is involved in the synthesis of ATP, which we were all talking during the concept of photophosphorylation. In the previous videos of the chapter photosynthesis, we have read photophosphorylation, in which we have talked that ATP is being synthesized while falling down of electrons via different proteins, different strong oxidants protein. Electrons fall down through these different electrons, different proteins mediums, which I have taught and given the names of different proteins also, and energy is released in both the photosystem, in both the photophosphorylation that is non-cyclic and cyclic, that is given in your book. The whole concept of this photophosphorylation was that, and the focus was that this cycle of process of photophosphorylation, which takes place during light reaction, results in the formation of ATP. But the real concept of the formation of ATP is not so simple that I was discussing for earlier, that energy is released and ATP is synthesized. It is not such a simple concept. Many scientists worked about the concept how the ATP and the bond that is being formed by ADP and IP is really converted into ATP. Is there any other concept also that is related to the formation of ATP besides energy release? Energy release होने के साथ साथ और भी क्या concept है जो कि आपको use होता है ATP बनने में? आखिर ये जो 2H plus हो रहा है वो कहाँ जाता है, क्या होता है? So earlier in the 19th century, the concept of photosynthesis was, and the topic of photosynthesis was very hot potato topic, and many scientists involved in the experiments regarding exploration of photosynthesis process. So while talking about the synthesis of ATP, which is not such a simple way that energy is released and ATP is synthesized, that was being taught during the cyclic and non-cyclic photophosphorylation. The real concept how the photophosphorylation in ATP formation takes place come into light after the concept or the theory given by Peter, scientist Peter, and the theory named chemiosmotic hypothesis. Chemiosmotic hypothesis. This hypothesis was well accepted, and it explained how the ATP is really synthesized during the downhill movement of the electrons in the cyclic and non-cyclic photophosphorylation. So in this video I am going to discuss how the concept of this theory, chemiosmotic hypothesis, ATP is being formed. I have already taken a class and discussed some concept. Again, rewinding the concept that this diagram is focusing on how the ATP is really being synthesized. According to chemiosmotic hypothesis, ATP synthesis is related to the proton gradient. All of you know what is gradient. Gradient means variation, difference. कहीं भी आपको gradient का concept आए, it means एक दो space की बात हो रही है, दो area की बात हो रही है, relative area की, जिसमें किसी एक particle का concentration कम या ज़्यादा है. तो ATP, ये जो chemiosmotic hypothesis है, ये इस कंसेप्ट पे बेस्ड है कि एटीपी का जो फॉर्मेशन होता है इन द फोटोसिंथेसिस ड्यूरिंग फोटोफॉस्फोराइजेशन डिपेंड्स अपॉन द प्रोटॉन ग्रेडियंट. प्रोटॉन ग्रेडियंट के पर ये एटीपी की सिंथेसिस डिपेंड होती है. ओके,
अब ये बात आएगी कि आखिर ये प्रोटॉन ग्रेडियंट होता कैसे है, बनता कैसे है। एक बात आपको याद रखनी होगी, आपने पढ़ रखा है इनसाइड द थैलेकॉइड ल्यूमेन फोटोसिंथेसिस फोटोफॉस्फोराइलेशन साइकिल इज टेकिंग प्लेस। इन नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन H2O इज ब्रेकिंग एंड हेयर H+ इज बीइंग फॉर्म्ड। See my previous video of non-cyclic photophosphorylation. I have already told you that this 2H+ or this H+ comes anyhow comes out. I will tell you in this video how it comes out from the lumen and join the NADP+ and it becomes NADPH. Okay. So here, आपको एक concept मिला proton का कि lumen में ये proton है। ये जो केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस है ये टोटली ये हाइपोथेसिस आपको यह समझाएगा ल्यूमेन में किस तरह ये जो प्रोटॉन है इसका अमाउंट बढ़ रहा है और स्ट्रोमा में इन द क्लोरोप्लास्ट स्ट्रोमा कैसे और क्यों ये प्रोटॉन का अमाउंट कम होगा। तो ल्यूमेन में प्रोटॉन का अमाउंट बढ़ेगा, स्ट्रोमा में प्रोटॉन की अमाउंट कम होगी जो कि प्रोटॉन ग्रेडियंट बनने में हेल्प करेगा एंड दिस प्रोटॉन ब्रेकेज ऑफ दिस प्रोटॉन ग्रेडियंट हेल्प्स इन द सिंथेसिस ऑफ ATP। इसी प्रोटॉन ग्रेडियंट का ब्रेक होना टूटना अक्रॉस द थैलेकॉइड मेम्ब्रेन एंड द स्ट्रोमा रिजल्ट्स इन द फॉर्मेशन ऑफ ATP। दिस ओनली कंसेप्ट इज सेट बाय द केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस। So our all the concept will be based on in this hypothesis. Our all concept will be based on how the proton gradient in the lumen will be increased. See, this is whole chloroplast. This is thylakoid membrane. This is the area inside the thylakoid membrane is called lumen and the chloroplast ground substance is called stroma. Photosynthesis pigments are arranged on the thylakoid membrane. This whole diagram of NCRT I am making you understand by a small TLM that I have made from paper. Okay. Imagine that this is your chloroplast 3D structure. Now the this is whole chloroplast. Inside the chloroplast we have to see, we will find the membranal structure inside the chloroplast. So we have to cut open the chloroplast. When the chloroplast is opened, you will see this type of grana and stroma lamellae. These are the grana. ऐसा वीडियो मैं पहले भी बता चुकी हूं। दीज आर द ग्रैना इन विच द पिगमेंट सिस्टम्स इज रनिंग आउट रनिंग फंक्शनिंग एंड दिस इज द स्ट्रोमा रीजन। ऑल दिस एरिया इज स्ट्रोमा रीजन, द होल इज क्लोरोप्लास्ट, दिस इज स्ट्रोमा, द स्पेस ग्राउंड टिश्यू ग्राउंड सब्सटेंस इनसाइड द क्लोरोप्लास्ट मेम्ब्रेन, दिस ग्राउंड स्पेस इज कॉल्ड स्ट्रोमा, दिस इज ग्रैना, this is stroma lamellae and the grana is made up of thylakoid, this thylakoid. Okay, now to all these arrangement that is given in your NCRT book I am making you understand by this concept. What I am making you understand by this single grana will take place in all the granum. ओके मैं जो ये बात सिंगल ग्रैना से समझा रही हूँ वो सभी ग्रैनम में ये सिस्टम फंक्शन कर रहा है। टू मेक ए स्पेस आई एम रिमूविंग ऑल दिस ग्रैना। ओके कंसंट्रेट ऑन दैट दिस सिंगल ग्रैना इज प्रेजेंट इन दिस क्लोरोप्लास्ट। नाउ दिस इज स्ट्रोमा, दिस स्पेस इज स्ट्रोमा एंड दिस इज ग्रैनम एंड द सिंगल थैलेकॉइड इज ग्रैनम थैलेकॉइड। I have already said that PS system 1 and PS system 2 is arranged on the membranous system membrane of thylakoid. This membrane.
So if you see remove, I will remove this single thylakoid, you can see this membrane. You can imagine that this is double membrane system. This is double membrane system. I have put this paper to give it a greenish color, pigment. Because the pigment filled in it gives a green color. So I have put this paper of green. So this membrane is double membrane. And across this membrane, the photosystem is arranged. Okay, across this membrane. This area is here lumen. जो आपके बुक में जो एरिया ल्यूमेन लिखा हुआ है, दिस एरिया इज ल्यूमेन. ओके, इनसाइड द ल्यूमेन द वाटर इज द फोटोलाइसिस इज टेकिंग प्लेस. लाइट इज फॉलिंग एंड फोटोलाइसिस इज टेकिंग प्लेस. टू एच प्लस विल रिलीज्ड एंड एच प्लस विल बी कंसंट्रेटेड इन दिस ल्यूमेन. ओके, जो H प्लस कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की बात हो रही है, तो एक कंसेप्ट H प्लस कैसे इस ल्यूमन में बढ़ रहा है, तो पहला रीजन है कि कैसे इस ल्यूमन में H प्लस ज़्यादा हो रहा है, तो पहला रीजन है कि फोटोलाइसिस ऑफ वाटर. फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होने के कारण 2H प्लस रिलीज होता है, और वो H प्लस कहाँ है, ल्यूमन में. दिस इज द ल्यूमन एंड दिस इज द स्ट्रोमा. ओके, अब देखो, जब इलेक्ट्रॉन्स ये पीएस टू से पास करते हैं या पीएस वन से पास करते हैं, तो मैंने बहुत सारे प्रोटीन्स का नाम लिखा था, प्लास्टो क्यू नॉन, क्यू ए, क्यू बी, प्लास्टोसाइनिन, साइटोक्रोम B6F. तो कुछ जो ये प्रोटीन्स हैं, प्लास्टो क्यू नॉन जो हैं, वो ये इलेक्ट्रॉन्स जब एक्साइट होते हैं, ये आपका पीएस टू या पीएस वन एक्साइट होगा और इलेक्ट्रॉन्स को इन प्रोटीन्स के पास भेजेगा, तो कुछ प्रोटीन्स जो हैं डायरेक्टली इसके इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट नहीं कर पाते. वो क्या करते हैं, स्ट्रोमा से कुछ प्रोटॉन्स को मंगाते हैं, जो स्ट्रोमा में प्रोटॉन्स होंगे. ओके, स्ट्रोमा में जो प्रोटॉन्स होंगे उस प्रोटॉन्स को पहले इंटर करेंगे, और यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन मूव करता हुआ रहेगा उस प्रोटीन में, तो वो प्रोटीन डायरेक्टली इस इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट नहीं करेगा. स्ट्रोमा से जो प्रोटॉन्स इंटर करेंगे वो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करेंगे, और जैसे ही वो इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ेगा साइटोक्रोम B6F के पास, तो वो प्रोटॉन्स जो हैं वो प्रोटॉन्स ल्यूमेन में आ जाएंगे. ओके, बात ये है कि जब इलेक्ट्रॉन्स फोटोफॉस्फोराइजेशन लाइट से एक्साइट होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन्स जो है वो लाइट से एक्साइट हुआ, यहाँ के इलेक्ट्रॉन भी लाइट से एक्साइट हुए, और वो सेवरल मेम्ब्रेनस प्रोटीन जो कि फोटोफॉस्फोराइजेशन में इन्वॉल्व हैं वहाँ इंटर किए. उनमें से कुछ प्रोटीन्स हैं, प्लास्टो क्यूनॉन जो है, क्यू ए क्यू बी, वो डायरेक्टली इस इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है, वो एच प्लस को बुलाता है स्ट्रोमा से. तो स्ट्रोमा से H प्लस इंटर करते हैं, इस इलेक्ट्रॉन को वो पकड़ता है, और फिर जब इलेक्ट्रॉन्स आगे की ओर बढ़ता है तो वो H प्लस अंदर आ जाता है. तो आप इससे कंपेयर करो कि एक तो वाटर टूटने के कारण इसमें H प्लस का अमाउंट ज़्यादा है. ओके, दूसरा, ये जब इलेक्ट्रॉन्स पास ऑन हो रहे हैं तब भी स्ट्रोमा से इसमें इलेक्ट्रॉन्स इसमें प्रोटॉन्स आ जा रहे हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स, ये जो प्रोटीन्स हैं, ये डायरेक्ट इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं, स्ट्रोमा से प्रोटॉन्स को मंगा रहे हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन्स जब आगे बढ़ते हैं तो प्रोटॉन्स फिर से स्ट्रोमा में नहीं जाता है, वो ल्यूमेन में आ जाता है. तो ये दूसरा कारण हो गया जो ल्यूमेन में एच प्लस का अमाउंट बढ़ा देता है. उसके बाद देखो, मैंने बता रखा है पीएस सिस्टम जो 2N1 नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलाइजेशन में, दैट एच प्लस इज ऑल्सो एक्सेप्टेड बाई NADP+. ये जो इलेक्ट्रॉन्स मूव करते हुए जाते हैं और NADP+ से ज्वाइन करते हैं, ये NADP+ स्ट्रोमा से 2H भी ज्वाइन करता है, इस स्ट्रोमा से 2H+ को भी एब्जॉर्ब करता है. इस 2H+ को स्ट्रोमा से एब्जॉर्ब करके ये NADPH2 बनेगा. तो आप एक ओवरऑल कंसेप्ट को देखो, ओवरऑल कंसेप्ट को आप देखेंगे तो
तो स्ट्रोमा में एच प्लस की कमी होती जाएगी, देयर विल बी डिक्रीमेंट इन द नंबर ऑफ एच प्लस इन द स्ट्रोमा एंड इंक्रीमेंट इन द नंबर ऑफ एच प्लस इन ल्यूमन. स्ट्रोमा में जो कहीं एच प्लस है वो एक NADPH प्लस पर कैच करता है NADP प्लस और NADPH बन जा रहा है, यहाँ पे H प्लस का कंजम्पशन है. दूसरा, स्ट्रोमा से H प्लस जो इलेक्ट्रॉन्स इस प्रोटीन से, मेम्ब्रेनस प्रोटीन से, थैलेक्वाइड के मेम्ब्रेनस प्रोटीन से पास करते हैं, वो मेम्ब्रेनस प्रोटीन को पास ऑन करने के लिए भी इन्हें H प्लस बुलाना पड़ता है, तो वो H प्लस भी स्ट्रोमा से आते हैं. और इस तरह ल्यूमेन में H प्लस का कंसंट्रेशन बढ़ता हुआ जाता है और स्ट्रोमा में घटता है. लेकिन बात आएगी कि स्ट्रोमा में भी H प्लस आ कहाँ से रहा है, क्योंकि अगर इस स्ट्रोमा में भी H प्लस नहीं आए तब तो H प्लस स्ट्रोमा का पूरा कंज्यूम होता जाएगा. ये NADP प्लस ले लेगा तो NADPH बनता जाएगा और ये भी मेम्ब्रेनस प्रोटीन भी H प्लस को बुला रहा है. तो आखिर स्ट्रोमा में H प्लस कहाँ से आ रहा है? ये जो H प्लस ल्यूमन में इकट्ठा हो गया, ये यहाँ पे H प्लस की पूरी भीड़ हो जाती है और ये जो एनर्जी रिलीज होते रहते हैं, जो मैं फॉस्फोराइलेशन के दौरान बताई हूँ कि एनर्जी रिलीज होता है और यूज होता है ATP की सिंथेसिस में, आप वो देखेंगे कि वो एनर्जी कैसे हेल्प कर रहा है. एक तो H प्लस का कंसंट्रेशन इसमें बढ़ गया, स्ट्रोमा में घटता हुआ चला जा रहा है. सो दिस फॉर्म्स अ कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ऑफ H प्लस इन स्ट्रोमा एंड इन ल्यूमेन. ल्यूमेन इज इनसाइड द थैलेक्वाइड स्पेस, स्ट्रोमा इज द क्लोरोप्लास्ट स्पेस. ओके, अब ये क्या होगा, ये H प्लस जो है एक टनल प्रोटीन रहता है मेम्ब्रेन से अटैच्ड. डैट टनल प्रोटीन इज ATP सिंथेटेज, जो कि थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन से अटैच रहता है. इट इज अ टनल प्रोटीन, मीन्स इट विल हेल्प इन फैसिलेटेड डिफ्यूजन. फैसिलेटेड डिफ्यूजन को याद करिए, फैसिलेटेड डिफ्यूजन इज अ टाइप ऑफ डिफ्यूजन और इट इज अ टाइप ऑफ ऑस्मोटिक ट्रांसपोर्टेशन इन विच द मटेरियल इज पास थ्रू विद द हेल्प ऑफ प्रोटीन विदाउट एक्सपेंडिचर ऑफ ATP. अपने आप इस टनल प्रोटीन से वो मटेरियल पास करेगा. अब देखो यहाँ पे कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है, यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा है. तो ये H प्लस क्या होता है, थैलेक्वाइड मेम्ब्रेन में जहाँ टनल ये प्रोटीन प्रेजेंट है ATP सिंथेटेज, दिस टनल प्रोटीन से ये H प्लस निकलता हुआ बाहर निकलता है. ये H प्लस आपका ऐसे इस टनल प्रोटीन से ऐसे पास होता हुआ बाहर निकलेगा और इस स्ट्रोमा में क्योंकि इसका कंसंट्रेशन ज़्यादा है, फैसिलेटेड डिफ्यूजन इसलिए हो रहा है क्योंकि ये टनल प्रोटीन इसको हेल्प कर रहा है पास करने के लिए. देयर इज कंसंट्रेशन ग्रेडियंट और जो मैंने कहा था कि ये NADP प्लस H प्लस को कंज्यूम कर रहा है, वही ये NADP H प्लस को कंज्यूम कर रहा है. फिर यही H प्लस जो बाहर निकल रहे हैं, यही H प्लस तुम्हारे इसमें भी इंटर करते जा रहे हैं. ये जो मेम्ब्रेनस प्रोटीन को H प्लस की आवश्यकता है, तो यही H प्लस तुम्हारा मेम्ब्रेनस प्रोटीन को भी हेल्प कर रहा है और यही कुछ H प्लस NADP प्लस से भी ज्वाइन करके NADPH2 बना रहा है. सो ये जब H प्लस बाहर निकलते हैं भाया ATP सिंथेटेज, तुरंत क्या होता है, देयर इज फॉर्मेशन ऑफ ATP, देयर इज रिएक्शन ऑफ फॉस्फोराइजेशन and in phosphorylation the enzyme used is the ATP synthetase which is a type of tunnel protein present on the thylakoid membrane. ये जो enzyme ATP synthetase है वो phosphorylation का enzyme है जो कि ADP and inorganic phosphate को combine करने में help करता है, इसको catalyze करता है इस reaction को. और ये ATP synthetase जो है वो एक tunnel protein है जो कि thylakoid membrane पर situated है. इसी tunnel protein से जो H plus का concentration lumen में बढ़ता जा रहा है, यही ATP synthetase से होता हुआ H plus बाहर निकलता है. मात्र बाहर निकलने से, क्योंकि ये enzyme है ये कुछ भी नहीं कर रहा है, बाहर निकलने से इस ADP को और PI को जोड़ने में
इनऑर्गेनिक फॉस्फेट और डाईफॉस्फेट एडिनोसिन डाईफॉस्फेट ऐड हो जाते हैं और एटीपी बन जा रहा है। इस एटीपी को बनने में कोई एच प्लस कंज्यूम नहीं होता। एच प्लस कंज्यूम कहाँ हो रहा है? ये एच प्लस अभी से स्ट्रोमा में तो एच प्लस का सोर्स आपको पता चला, क्योंकि यहाँ जो एच प्लस बढ़ता है वो इससे निकलता हुआ बाहर आता है, लेकिन स्ट्रोमा में होता क्या है, ये कंज्यूम होता जा रहा है। एच प्लस इस एनएडीपी प्लस से ज्वाइन करेगा जो कि स्ट्रोमा के साइड है, ओके, और एनएडीपी प्लस से ज्वाइन करके एनएडीपीएच2 बनाता जाएगा। इससे इस स्ट्रोमा में एच प्लस का कंजम्पशन हो रहा है और स्ट्रोमा में एच प्लस का अमाउंट घट रहा है। और कुछ एच प्लस जो फ्री हैं वो मेम्ब्रेनस प्रोटीन बुला लेंगे इस एच प्लस को कि आओ तुम्हें मेरे इलेक्ट्रॉन को कैरी करना है, क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉन को नहीं ले सकता और इलेक्ट्रॉन मेरे पास आ रहा है, सो प्लीज़ कम एच प्लस टू कैच माई इलेक्ट्रॉन। तो यही एच प्लस उठ के यहाँ आएगा और इलेक्ट्रॉन को कैरी करेगा, और जब इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ेंगे तो ये एच प्लस फिर से ल्यूमन में इंटर कर जाएगा। सो आप अगर पूरे कंसेप्ट को एक साथ देखें, दैट एवरीथिंग इज हैपनिंग साइमल्टेन्यूअसली नॉट सेपरेट, सो इन स्ट्रोमा देयर इज कंटिन्यूअस सप्लाई ऑफ एच प्लस फ्रॉम ल्यूमन, बट इन स्ट्रोमा देयर इज कंटिन्यूअस यूज ऑफ एच प्लस ऑल्सो वाया एनएडीपी प्लस दैट इज सिचुएटेड इन द स्ट्रोमा साइड, ओके, and by helping the membranous protein to catch the electrons of the lumen, okay, and after passing on the electrons this H plus enters into the lumen, and how the concentration gradient is breaking down when there is more concentration of H plus in this lumen, तो धक्का मुक्की होने लगती है और एनर्जी भी यहाँ रिलीज हो रहा है ये फोटो सिस्टम के द्वारा। एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन्स डाउनफॉल हो रहे हैं तो एनर्जी रिलीज हो रहा है और एच प्लस का कंसंट्रेशन भी काफ़ी बढ़ता जा रहा है। सभी मिलके पुश करते हैं एच प्लस को, और एच प्लस का दरवाज़ा कहाँ है, वो किस गेट से बाहर निकलता है, एटीपी सिंथेटेज से। एटीपी सिंथेटेज इज मेड अप ऑफ टू प्रोटीन, वन इज एम्बेडेड इन द मेम्ब्रेन ऑफ द थैलेकोइड दैट इज एफ जीरो, and one is protruding out of the thylakoid membrane that is F1 particle. This whole diagram yellow color is ATP synthetase enzyme, and this enzyme is proteinous in nature, and this is a type of tunnel protein that help in facilitated diffusion. Means यहाँ H plus जो है वो इसी तरह membrane से बाहर कहीं से भी नहीं निकलेगा, वो उसे एटीपेज सिंथेटेज का रास्ता चाहिए निकलने के लिए, और जैसे ही ये एच प्लस का कंसंट्रेशन यहाँ बढ़ा वो एटीपी सिंथेटेज के रास्ते से होते हुए बाहर निकलेगा। और ये एंजाइम किसको किस रिएक्शन को कैटेलाइज कर रहा है, फॉस्फोराइजेशन को, मींस एडिशन ऑफ फॉस्फोरस टू द एडीपी। तुरंत ये एंजाइम से एच प्लस जैसे ही ग्रेडियंट ब्रेक होगा, एडीपी जो है पीआई से अटैच होकर आईपी से इन ऑर्गेनिक फॉस्फेट से अटैच होकर एटीपी का फॉर्मेशन कर लेगा। तो और जो एच इसमें आए वो कंज्यूम हो, वो वही उनमें से कुछ एच जो है एनएडीपी प्लस से ज्वाइन होकर एनएडीपीएच2 बन जाएगा और कुछ ये इसमें इंटर करेंगे। सो इफ यू सी द ओवरऑल व्यू, देयर विल बी एक्युमुलेशन ऑफ एच प्लस इन द ल्यूमेन एंड देयर इज डिफिशियंसी ऑफ एच प्लस इन द स्ट्रोमा। सो इन एकेडमिक क्लासेज द क्वेश्चन विल बी कम, what are the regions that are responsible for concentration of H plus, more concentration of H plus in lumen and less concentration of H plus in stroma. So three happenings are taking place. First, breaking of H2O, photolysis helps in the concentration of H plus in the lumen. Some proteins cannot carry the electrons directly. They call H plus from the stroma, and these H plus after carrying the electron pass into the lumen. ये H plus electron को handover करने के बाद lumen में आ जाते हैं, second हो गया। Third, the stroma का concentration H plus का इसलिए भी घट रहा है, और इसका अगर घट रहा है इट मीन्स ये बढ़ रहा है। ये कंपेयर कर रहे हैं दो सिस्टम का, तो ये अगर इसमें H plus कम हो रहा है तो इसमें बढ़ रहा है, और यहाँ कमी इसलिए भी होती जा रही है क्योंकि NADP plus लगातार H plus को कंज्यूम करता जा रहा है। सो इन दिस वे देयर इज कंसंट्रेशन, मोर कंसंट्रेशन ऑफ H plus इन द ल्यूमेन एंड लेस कंसंट्रेशन ऑफ H
प्लस इन द स्ट्रोमा एंड मोर कंसंट्रेशन ऑफ एच प्लस इज ऑल्सो कैन बी सेड दैट एसिडिक मीडियम इज इंक्रीजिंग पी एच इज डिक्रीजिंग एंड वेन द सेकेंड क्वेश्चन दैट कम्स इन योर एग्जाम दैट हाउ द ए टी पी इज फॉर्म्ड द ए टी पी इज फॉर्म्ड बाई ब्रेकिंग द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट ऑफ एच प्लस इन द ल्यूमेन एंड पासिंग इट बाय अ ए टी पी सिंथेटिज रिजल्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ ए टी पी सो आई हैव ट्राइड माई बेस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड बाई दिस पेपर डाइग्राम ऑफ अ सिंगल थैलेकॉइड दिस इज ऑल ल्यूमेन दिस इज द मेम्ब्रेन ऑफ द थैलेकॉइड एंड हाउ दिस ATP is being formed in the stroma. NADPH is situated outside of the membrane, जो कि बुक में था. This is outside of the membrane. And PS system is all situated along with the membrane. How the splitting of water taking into the lumen. So this I have tried my best to make you understand the 3D view of this chemi-osmotic hypothesis of the formation of ATP. Okay, thank you.